मेरे हिसाब से ना बरसात के टाइम आना बेकार ही है। देखा में तो बरसात के टाइम जाना कहाँ से पानी निकल रहा है। ये आगे पतली बहुत सड़क है। बड़े लोग सेट बने हुए सीधे। वाओ सोच अरे यार देख सामने देख। आप नीचे साइड पे रखियो। वाह यार ऊपर है सारे गाड़ी खड़ी करके आते हैं। आगे और भी एक मिनट, क्या बात है। आगे चलते हैं दोस्तों, आपको ऊपर ले चलते हैं। वहाँ पे मेन पॉइंट है, ऊपर चलते हैं। हेलो आ जाओ भाइयों। बहुत मजा आ रहा है। मेरा सेल्फी